अभी हमारे पास सैमसंग का A23 फ़ोन आया है, जो कि फ़ोन के अंदर शॉटिंग दिखा रहा है, फ़ोन बंद है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये चार्जिंग सिस्टम पे मैं ये लगाता हूँ। ये देखो, जैसे ही मैं इसको कनेक्ट करूँगा, ये यहाँ से सप्लाई ऑफ हो जाएगी। ये देखो, जैसे ही मैं इसको कनेक्ट करता हूँ तो सप्लाई ऑफ हो जाती है, आप देख सकते हो। और इसके बाद में ये मैंने चार्जिंग सिस्टम भी चेक किया, तो इसके अंदर चार्जिंग सिस्टम का प्रॉब्लम है ही नहीं। एक बार मैं ये बैटरी कनेक्टर को निकाल लेता हूँ और ये केबल को हटा के फिर मैं ये कनेक्ट करता हूँ। ये देखो, अब ये एम्पियर मशीन ऑफ नहीं होगा। ये देखो, इसका मतलब ये है कि ये हमारे चार्जिंग के लाइन के अंदर कोई कंपोनेंट या कोई आईसी शॉर्ट है। तो चलिए फाइंड करते हैं कि ये कहाँ से प्रॉब्लम है। तो इसके लिए मैं फ़ोन को माइक्रोस्कोप के नीचे ले जाता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो डिस्प्ले का पॉजिटिव है, इस साइड पे हम चेक करेंगे। ये देखो, बीप बजर आ रहा है। अब देखेंगे आईसी की, ये देखो यहाँ पे भी बीप बजर की आवाज़ आ रही है। आईसी के इस साइड पे देखते हैं, जो हमारे डीसी टू डीसी वाली लाइन जाती है। ये देखो, यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है। तो अगर यहाँ पे मैं फ्लक्स अप्लाई करूँगा तो ये अगर आईसी भी फॉल्टी होगी, शॉर्ट हो गई होगी, तो ये आईसी हीट नहीं होगी, शायद ये कॉइल हीट हो जाएगी, क्योंकि ये कॉइल है, इसकी वजह से ये हीट नहीं होगी। तो एक बार हम क्या करते हैं, रोशन फ्लक्स लगा के हीट लगा के देखते हैं, शायद ये कॉइल ही हीट होगी अगर आईसी शॉर्ट रहेगी तब, क्योंकि ये कॉइल है, इसकी वजह से ये हीट होगी। तो कॉइल पे सप्लाई देना है, जो प्रोटेक्शन आईसी के साइड पे जो कॉइल है वहाँ पे हमें सप्लाई देना है। हम इस साइड पे सप्लाई देंगे, अगर आईसी शॉर्ट होगी तो वो हीट हो जाती है। तो चलिए हम सप्लाई को दे देते हैं। सबसे पहले हम रोशन फ्लक्स को लगा देते हैं। ये देखो, अभी मैं सप्लाई देने जा रहा हूँ, ये कनेक्टर पे दे रहा हूँ। देखो यहाँ से अभी देखना, ये देखो, सबसे पहले ये कॉइल ही हीट हुई थी। कॉइल के इस साइड पे देखते हैं। ये देखो, ये आईसी अभी ये पिघल गई, तो अभी ये आईसी है नहीं। तो ये हमें ये आईसी को जंपर लगाना है।
अगर जंपर लगा देंगे तब भी ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि एक प्रोटेक्शन आईसी है, एक मॉसफेट के द्वारा ये आईसी है। तो एक बार क्या करते हैं, आईसी को निकाल के इसको जंपर लगाते हैं। चलो आईसी को निकाल लेते हैं। ये हमने आईसी को निकाल दिया। हम अभी हमें जंपर लगाना है ये वाले पॉइंट से। हमें ये जंपर लगा देना है तो हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। हमने वो जंपर को लगा दिया। एक बार हम मल्टीमीटर में देख लेते हैं कि क्या हमारा शॉर्टिंग अभी भी दिखा रहा है कि नहीं। यहाँ निकला। ये देखो यहाँ पे रीडिंग आ गया। ये आप देख सकते हो, इस साइड पे भी रीडिंग आ गया। इसका मतलब ये था कि हमारा ये जो आईसी था, जो प्रोटेक्शन आईसी था, वो ही शॉर्ट हो गया था। क्योंकि ये मॉसफेट एक तरह का ये मॉसफेट ही है। मॉसफेट के रूप में ये आईसी लगा हुआ था। तो हमने ये आईसी को ही निकाल के ये जंपर जो सीधा सप्लाई दे दिया, जो डीसी आईसी तक ये सप्लाई जाता है। अभी ये हमारा जो प्रॉब्लम था वो शायद सॉल्व हो गया होगा। एक बार हम क्या करते हैं, चार्जिंग में कनेक्ट करके देखते हैं कि क्या हमारा फ़ोन चार्ज होता है कि नहीं। एक बार हम फ़ोन को चार्जिंग में लगा के देखते हैं कि क्या अभी भी चार्ज होता है कि नहीं। क्योंकि
इससे पहले फ़ोन शॉर्ट हो जाता था जब भी हम चार्जिंग को कनेक्ट करते थे। ये देखो आ गया चार्जिंग का लोगो, आप देख सकते हो। ये हमारा जो प्रोटेक्शन आईसी था वही शॉर्ट हो गया था। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं कोई नए सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।